मौसम बदलते ही लोग सर्दी, जुकाम और खांसी से ग्रसित हो जाते हैं, चाहे वो छोटे बच्चे हों या वो बूढ़े हों। अक्सर देखा गया है कि लोग सर्दी, खांसी और जुकाम को दूर करने के लिए बहुत ढेर सारा एलोपैथिक मेडिसिन का यूज करते हैं। आराम तो हो जाता है, लेकिन बहुत ढेर सारे साइड इफेक्ट भी देखे जाते हैं। क्यों ना ऐसा मेडिसिन का यूज करें जिसका साइड इफेक्ट कम हो। वीडियो में बने रहिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करिएगा। देखिए, आप आयुर्वेदिक मेडिसिन औषधि जिसका नाम है सीतोपलादी चूर्ण, अगर आप सीतोपलादी चूर्ण का सेवन करेंगे तो आपको खांसी, जुकाम और बलगम से काफ़ी राहत मिलेगा। आप 2 से 3 ग्राम सीतोपलादी का चूर्ण आप 1 चम्मच शहद में मिलाकर अगर आप उसका सेवन करेंगे तो काफ़ी आराम मिल सकता है आपको। इसको आपको कब लेना है? दिन में 2 बार लेना है और खाना खाने के बाद लेना है। उसके बाद आपको पानी नहीं पीना है कुछ टाइम के लिए।